अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद तो आप बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको गाइड करूंगा, समझाऊंगा कि आप 1 मिलियन हैमस्टर टोकन कैसे हासिल कर सकते हैं कोड की मदद से। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो को आपने स्टार्ट से लेकर आने तक लाजमी देखना है, इसमें आपको और भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो शुरू करते हैं कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमें ये कोड कहाँ पे लिखना है और किस चीज़ की मदद से लिखना है। डेली साइफर जो लिखा हुआ है, मैं आपको हाईलाइट करके दिखा दूँ, ये आप देख सकते हैं। फर्स्ट आपने इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये आप देख सकते हैं, ये वाला रेड हो चुका है। अब यहाँ पे हमें लिखना है, एक वर्ड दिया गया है जो है प्रूफ यहाँ पे लिखना है। ठीक है, कोड की मदद से। तो प्रूफ लिखने के लिए फ़र्स्ट हमें पी लिखना होगा। पी के लिए दोस्तों एक टैब, 2 दफ़ा होल्ड, फिर टैब। ठीक है, पी लिखा हुआ आ गया। उसके बाद आर लिखना है दोस्तों। आर के लिए एक टैब, होल्ड, फिर टैब। ये आप देख सकते हैं, आर भी लिखा हुआ आ गया। उसके बाद लिखना है ओ को हमें 2 दफ़ा लिखना है। ठीक है, ज़ाहिर बात है प्रूफ में ओ 2 दफ़ा आता है। तो अब हमें क्या करना है, ओ लिखने के लिए दोस्तों हमें 3 दफ़ा होल्ड करना होगा। 1 2 3। ये आप देख सकते हैं, एक ओ मैंने लिख दिया। उसके बाद दूसरा लिखना है, होल्ड, फिर होल्ड, फिर होल्ड। अब लिखना है एफ़ दोस्तों। एफ़ के लिए 2 दफ़ा टैब, 1 दफ़ा होल्ड, फिर टैब। दोस्तों ये आप देख सकते हैं, आज का जो कोड था वो मेरा करेक्ट हो चुका है और मुझे इनकी तरफ से 1 मिलियन का रिवॉर्ड फ्री ऑफ कॉस्ट मिला है। आप भी इस तरह करके ले सकते हैं। दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिएगा। और एक बात आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे जो डेली रिवार्ड लिखा हुआ है ना, आपने इस पे लाजमी क्लिक करना है और यहाँ से जो भी न्यू टास्क आपको शो हों, आपने लाजमी से कंप्लीट करके यहाँ से भी कुछ ना कुछ आपने क्लेम कर लेना है। तो उम्मीद है आपको बात समझ आ गई होगी। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अली भाई को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।